أكدة من لساني يفقه قولي. اچھا آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے دیٹ از وائٹ ایز اے سونیٹیئر. ہو رہی اسکرین شو ہو رہی؟ وائٹ ایز اے سونیٹیئر, سونیٹیئر یعنی کہ سونیٹ لکھنے والا. اور سونیٹ کے بارے میں کل میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا, سونیٹ از اے 16th لائن پوئم جو کہ ڈپینڈ کرتی ہے ایک آکٹیو پہ اور ایک سسٹ پہ. ٹھیک ہے, دیر از ایٹ لائن آکٹیو کہتے ہیں ایٹ لائن سٹینزا کو اور سسٹ کہتے ہیں سکس لائن سٹینزا کو. اس کو کہتے ہیں ہم سونیٹ دیٹ از 14 لائن پوئم. اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے, مطلب سونیٹ از اے 14 لائن پوئم, اٹ کیریز اے کوسچن اینڈ این آنسر اینڈ اٹ کیریز سم کائنڈ آف اینگما, کوئی مسئلہ بیان کیا جاتا ہے اور اینڈ آخری لائنز میں اس کا سولوشن بتایا جاتا ہے. سو جو اٹ از ڈیوائڈیڈ انٹو 8 اینڈ 6 لائنز, دیٹ از آکٹیو اینڈ سسٹ. اور ان فرسٹ 8 لائنز اٹ ریپرزینٹس سم پرابلم اینڈ ان دا لاسٹ 6 لائنز دیر از اے سولوشن اور کنکلوژن. ٹھیک ہے, پہلی 8 لائنز میں کوئی پرابلم بتایا جاتا ہے جس کا, جو کہ ہم کہتے ہیں جی آکٹیو میں اس نے ایک پرابلم بتا دیا. اور جو لاسٹ 6 لائنز ہوتی ہیں اس کے اندر وہ جو ہے اس کا کنکلوژن بتاتا ہے کہ رادر جو بھی اس کی سچویشن ہے, کیا وہ اس کے حق میں ہے یا وہ اس کے اگینسٹ ہے یا جو بھی ہے. ٹھیک ہے, اس مسئلے کا وہ ایک حل اینڈ میں تلاش کر لیتا ہے تھرو ہز پوئٹری. اسکرین پہ دیکھیے گا وائٹ ایز اے سونیٹیئر, دا سونیٹ ایز اے ورس فارم یوزلی ایکسپریسز پرسنل فیلنگس. ٹھیک ہے, کوشچن آیا ہوا پنجاب یونیورسٹی کی پیپر میں, 2003 کا پیپر ہے, کہ سونیٹ جو ہے وہ ایز اے ورس فارم کیا ایکسپریس کرتی ہے, پرسنل فیلنگس. ٹھیک ہے, شاعر کی پوئٹ کی آبجیکٹیویٹی بھی ہم اس کو کہتے ہیں, پرسنل فیلنگ یعنی کہ وہ بہت زیادہ اس کی پرسنل فیلنگ یعنی کہ اس کی آبجیکٹیویٹی. ڈسکس دس اسٹیٹمنٹ ود ریفرنس ٹو سونیٹ آف تھامس وائٹ. یا کوسچن آ جاتا ہے وائٹ ایز اے سونیٹیئر, اکثر کوسچن آتا ہے کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ وائٹ اینڈ اے سونیٹیئر اینڈ سرے ایز اے سونیٹیئر. بٹ یہ اس کے بعد جب ہم سرے پڑھ لیں گے تو ان شاء اللہ پھر میں آپ کو وہ کوسچن بھی ہم ان شاء اللہ کریں گے, لیکن پہلے ایز اے سونیٹیئر تو پڑھ لیں گے اس کی سونیٹس کس بیس پہ تھی. تھامس وائٹ واز دا فرسٹ انگلش پوئٹ ہو انٹروڈیوسڈ سم سونیٹ ان انگلش لینگویج, Not only this, he also developed and modified it considerably. It is because of this contribution of Wyatt that he occupies an important position in history of English literature. Though Wyatt's sonnets lack intrinsic merits, yet his contribution for English language is not insignificant. Bishop, uska jo کل ہم نے پڑھا تھا نا کہ وہ لیک کرتا آرٹسٹک جو میرٹس ہیں اس کو وہ لیک کرتا ہے, لیکن ہم نے ایک اور چیز پڑھی تھی کہ اس کے اندر ایموشنز بہت زیادہ ہیں, کل ہم یہی پڑھ رہے تھے نا. تو بے شک اس کے انٹرنسک میرٹس جو ہیں وہ بہت کم تھے, لیکن اس کی کنٹریبیوشن فار لینگویج جو ہے وہ بھی کوئی کم اہمیت کی حامل نہیں ہے. اکارڈنگ ٹو ایف ڈبلیو لیور, وائٹ پروو ٹو بی ویری بینیفیشل ٹو دا لیٹر الیزابیتھن پوئٹس, کہ بعد کے جو الیزابیتھن پوئٹس آئے ان کے لیے وائٹ کی پوئٹری بہت زیادہ بینیفیشل ہوئی. ان دا کورٹ آف ہینری VIII اے گروپ آف پوئٹس اروز ہو وڈ میک سگنیفیکینٹ کنٹریبیوشن ٹو دا ڈیولپمنٹ آف لٹریچر ان انگلش. ہینری VIII کے کورٹ میں اس وقت جو ہے پوئٹس کو گروپ آف پوئٹ تھا اور جو کہ جنہوں نے کنٹریبیوشن کی ان دا ڈیولپمنٹ آف انگلش لٹریچر. اور آپ کو پتا ہے کورس کے اندر یہ شاعر, لکھاری, رائٹرس, یہ سب, جیسے میں آپ کو کہتی ہوں نا کہ آج کے دور میں اگر میڈیا کو پیسہ دیا جاتا ہے تو اس دور میں رائٹرس کو پیسے دیے جاتے تھے ٹو مینیپولیٹ پیپلز مائنڈ, جو عام لوگ ہوتے تھے نا ان کا مائنڈ مینیپولیٹ کرنے کے لیے جو ہے رائٹرس کو پوئٹس کو پیسے دیے جاتے تھے. جیسے کل این بولائن کی اسٹوری سنائی عثما نے, اور میں نے پھر عثما کو بتایا کہ عثما اگر آپ پڑھیں اس میں کیا کہتے ہیں نارمل ہماری این کے ایم کی بکس میں پڑھ لیں یا کہیں اور پڑھ لیں
तो वो उसके फेवर में लिखी हुई है एन बोलाइन की, लेकिन जो मूवी उज्मा ने जिसका जिक्र किया तो दैट इज टोटली अगेंस्ट एन बोलाइन. तो दीज आर द थिंग्स कि कुछ राइटर्स फेवर में लिख देते थे, कुछ उनकी फेवर में नहीं लिखते थे. बहरहाल थॉमस वाइट जो था वो हेनरी एट के खिलाफ ही था, ठीक है, था तो वो कोर्टियर, हेनरी एट का ही कोर्टियर था. लेकिन बहरहाल आगे चलते हैं. चीफ अमंग दीज कोर्टली मेकर्स वर सर थॉमस वाइट एंड हेनरी हॉवर्ड. इन कोर्टली मेकर्स में कौन कौन थे? हेनरी हॉवर्ड और थॉमस वाइट थे, अर्ल ऑफ सरे. और अर्ल ऑफ सरे हेनरी हॉवर्ड का लकब था, ठीक है. अर्ल ऑफ सरे इसको एक लकब दिया गया था हेनरी हॉवर्ड को. लेटर वाइट वॉज आइडेंटिफाइड एज द फादर ऑफ मॉडर्न इंग्लिश पोएट्री. इट इज विद दिस विद हिज ट्रांसलेशन फ्रॉम पेट्रियार्च द ट्रेडिशन इन इंग्लिश पोएट्री बिगिंस. ये जो है उसने जो ट्रांसलेशन की थी पेट्रियार्च की, उसकी वजह से ये एक इंग्लिश पोएट्री में एक ट्रेडिशन जो है वो स्टार्ट हुई थी. वाइट एंड अदर्स हु फॉलोड हिम एक्सरसाइज द वर्नैक्युलर इन टू वेज. दे ट्रांसलेटेड फ्रॉम क्लासिकल मॉडल्स लाइक पेट्रियार्च. दे एक्सपेरिमेंटेड विद अ ग्रेट वैरायटी ऑफ लायरिक मायर्ड इन एन एफर्ट टू रिस्टोर फ्लेक्सिबिलिटी लॉस्ट आफ्टर चौसर. ठीक है, क्या हुआ था, इन्होंने ट्रांसलेट किया था क्लासिकल मॉडल्स को लाइक पेट्रियार्च को. मैंने आपको बताया कि चौसर 14th सेंचुरी पोएट था, वाइट एंड सरे 16th सेंचुरी पोएट, और उसके बाद 18th सेंचुरी पोएट की अगर हम बात करें तो वो पॉप आता है. हुआ क्या कि चौसर के बाद जो है ना ये जो क्लासिकल मॉडल्स थे ना, लाइक कुछ शायर होते हैं ना बहुत ज्यादा काम कर देते हैं, लेकिन बहरहाल ये हुआ कि इंग्लिश ने अपनी अहमियत अपनी इम्पोर्टेंस जो है वो इंग्लिश की खत्म हो गई थी. तो उसके बाद जो दोबारा से जो है एक एक्सपेरिमेंट किया गया वो इसकी ट्रांसलेशन ने किया था, जो इसने पेट्रियार्च की पोएम्स की ट्रांसलेशन की, इटालियन पोएट्स की ट्रांसलेशन की. तो उस वो एक्सपेरिमेंट बड़ा कामयाब रहा. तो दे एक्सपेरिमेंटेड विद अ ग्रेट वैरायटी ऑफ लायरिक मेयर्स इन एन एफर्ट टू रिस्टोर फ्लेक्सिबिलिटी लॉस्ट आफ्टर चौसर. तो वो जो फ्लेक्सिबिलिटी चौसर के बाद इंग्लिश की खत्म हो गई थी वो दोबारा रिगेन कब हुई? जब वाइट ने और सरे ने अपना पोएट्री में एक रोल प्ले किया. सिंस चौसर्स डे इंग्लिश हैड अंडरगोन मेनी सेमेंटिक एंड ड्रामेटिक ग्रामेटिकल चेंजेस. बाय द 16th सेंचुरी राइटर हैड टू वर्क आउट देयर ओन स्टाइलिस्टिक एंड मैट्रिक्स. ठीक है, खुद से उनको अपने ही स्टाइलिस्टिक्स और मैट्रिक्स पे काम करना पड़ता था. These early poets were basically craftsmen rather than artists in the standard sense. Rather than originating fresh themes, they repeatedly treated a conventional subject matter in an effort to create a fluid style. They borrowed, initiated, and translated from Italian and French poets. क्या किया था उन्होंने? Borrow किए थे words, initiate लिया था और translate किया था कहाँ से? Italian और French poets को. As well as from one and other, they circulated their poetry in manuscript form and relied on each other than the large public for encouragement and criticism. और उन्होंने अपने ये manuscript किसे कहते हैं? ये जो हम लिख लेते हैं ना manuscript कहते हैं. For example, मैंने किताब लिखनी है ना, तो मैं उसको घर में बैठ के जो उसकी एक rough form होगी ना, that is the manuscript. तो उन्होंने सर्कुलेट किया था अपने पोएट्री के मैन्युस्क्रिप्ट फॉर्म को एंड रिलाइड ऑन ईच अदर देन द लार्ज पब्लिक फॉर एनकरेजमेंट एंड क्रिटिसिज्म. और फिर उन्होंने लार्ज पब्लिक के ऊपर जो है उन्होंने एक दूसरे के ऊपर रिलाई किया था रादर देन के वो लार्ज पब्लिक की एनकरेजमेंट और क्रिटिसिज्म पर रिलाई करते हैं. यानी कि वो अपना काम करते चले जा रहे थे, उन्होंने बगैर किसी क्रिटिसिज्म के डर से या बगैर किसी एनकरेजमेंट के लस से उन्होंने अपना काम जारी रखा. मैंने आपको कहा था बेटा वो बंदा कभी तरक्की नहीं कर सकता जो कि इसलिए काम करता कि उसकी तारीफ की जाए, कि दूसरे उसको एनकरेज करें. ऐसे लोग बहुत जल्दी जरा सी क्रिटिसिज्म हो जाए ना वो अपना काम छोड़ देते हैं. तो किसी भी मकसद को पाने के लिए, कोई भी जिंदगी का एम है उसको पाने के लिए क्या जरूरी है? सब्र और इस्तकामत, दो चीजें बहुत जरूरी हैं. सो वो लोग कभी तरक्की नहीं कर सकते, या वो लोग शायद तरक्की तो कर लें लेकिन उनको सुकून नहीं होगा जब तक उनको एक बंदा आके ये नहीं कह देगा कि आपने बड़ा अच्छा काम किया. तो ऐसे लोग कभी आगे नहीं जा सकते जो लोगों की तारीफ के भूखे होते हैं. ठीक है,
और दूसरी चीज एक और चीज मैं आपको कहती हूँ ना कि बेटा सक्सेस के पीछे भागना नहीं है और फेलियर से डरना नहीं है. डू योर बेस्ट एंड हैव फेथ ऑन अल्लाह, बस दैट्स ऑल. ये चीजें पल्ले बांध लें, इंशाल्लाह देखिएगा कैसे आप आगे जाते हैं. ठीक है, डू योर बेस्ट एंड हैव फेथ ऑन अल्लाह. अल्लाह भी छोड़ देना फिर, क्योंकि आपने अपना बेस्ट कर लिया. देखिए यहाँ पे भी उसकी कितनी बड़ी उन्होंने क्वालिटी यही बताई है वाइट एंड सरे की, कि उसने मैन्युस्क्रिप्ट लिखा और उसको उसने आम लोगों के अंदर फैला दिया बगैर किसी एनकरेजमेंट और क्रिटिसिज्म के डर से. पेट्रियार्च हैड डिवाइडेड हिज सोनेट्स इनटू टू पार्ट्स, द ऑक्टेव एंड सेस्टेट. ठीक है, पेट्रियार्च ने अपनी सोनेट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, ऑक्टेव और सेसेट. ऑक्टेव कहते हैं 8 लाइन स्टैंजा को, सेसेट कहते हैं 6 लाइन स्टैंजा को. ईच पार्ट एम्बॉडीड वन थॉट बट बोथ वर इंटीग्रेटेड इनटू अ होल. दोनों जो पार्ट हैं, ठीक है, ईच पार्ट एम्बॉडीड एक ही सोच थी उसके अंदर. लाइक जो हमने कल पोएम पढ़ी थी उसके अंदर हमने क्या पढ़ा था, एक ही सोच चल रही थी कि वो अपनी बिलव्ड के बारे में और उसकी फ्लर्टियसनेस की बात करता है. बट बोथ वर इंटीग्रेटेड इंटू अ होल, यानी कि दोनों जो है एक होल जो है उसमें इंटीग्रेट हुआ है. द राइम स्कीम ऑफ द ऑक्टेव इज ए बी बी ए ए बी बी ए एंड दैट ऑफ सेसेट इज सी डी ई सी डी ई, यानी कि सिस्टेट वन सी डी ई एंड सिस्टर, यानी कि फर्स्ट 3 लाइंस एंड लास्ट 3 लाइंस. ठीक है, यहाँ पे ये 1 2 लिखा है. सी डी ई ई डी सी और सी सी डी सी सी डी, ये बेटा उसकी सिस्टेट की नॉर्मली राइम स्कीम. राइमिंग स्कीम जो है ना बेटा, वो पोएम टू पोएम उसकी चेंज हुई थी, लेकिन जो ऑक्टिव की उसकी आप राइमिक स्कीम देखेंगे वो यही है, ए बी बी ए. ठीक है, कल मैंने आपको राइमिक स्कीम भी बनाना बताई थी कि किस तरह से पोएम की राइमिक स्कीम बनाते हैं. आगे चलते हैं. द पेट्रियाचन सोनेट्स सोनेट वाज अ सिंसियर एंड पैशनेट एक्सप्रेशन ऑफ लव फॉर द बिलव्ड. और ये जो पेट्रियाचन सोनेट, पेट्रियाचन सोनेट क्यों कह रहे हैं, कौन बताएगा, एनीवन? यहाँ पे पेट्रियाचन सोनेट क्यों कह रहे हैं? द पेट्रियाचन सोनेट वाज अ सिंसियर, कि जो पेट्रियाचन सोनेट, क्योंकि हम बात कर रहे हैं वाइट एज अ सोनेटियर की. कॉपी किसको किया था उसने, किसको ट्रांसलेट किया था, पेट्रियार्च को. ठीक है, इटालियन पोइट को. तो दैट्स व्हाई वो कह रहा है कि पेट्रियाचन सोनेट वाज अ सिंसियर एंड पैशनेट एक्सप्रेशन ऑफ लव फॉर द बिलव्ड. जो पेट्रियाचन सोनेट जिसको वाइट ने फॉलो किया था वो क्या था, वो एक सिंसियर और पैशनेट एक्सप्रेशन था लव फॉर द बिलव्ड. पेट्रियाचन सोनेट्स हैव अ विगर एंड फ्रेशनेस बट आफ्टर हिम द पैशन एंड इमोशंस डिसअपीयर्ड एंड सोनेट राइटिंग बिकेम अ फॉर्मल एंड इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज. पेट्रियाचन सोनेट्स की बेटा अपनी एक विगर एंड फ्रेशनेस थी. ठीक है, अपनी उसके अंदर एक जैसे कहना चाहिए अपनी एक एनर्जी लेवल था या अपना अपनी एक खूबसूरती थी. लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि राइटिंग्स जो हैं, बट आफ्टर हिम द पैशन एंड द इमोशन डिसअपीयर्ड. उसके बाद जो है सारी बातें, जैसे हम कहते हैं ना चौसर के बाद, अभी हमने पढ़ा कि चौसर के बाद जो है शायरी ने अपना वो वक्त खो दी थी, अपनी वो इम्पोर्टेंस खो दी थी. इसी तरह यहाँ पे भी यही हुआ. सो उसके बाद यही हुआ बट कि पैशंस और इमोशंस डिसअपियर हो गए और सोनेट राइटिंग जो है वो एक फॉर्मल और इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज बन गई. इट वॉज ब्लेन मोनोटोनस एंड स्टीरियोटाइप रिटन अकॉर्डिंग टू अ फार्मूला. वाइट ऑल्सो कुड नॉट इम्पार्ट पैशंस एंड इमोशंस इन टू अ सोनेट्स. वाइट जो है वो इम्पार्ट तो नहीं कर सका पैशंस और इमोशंस अपनी सोनेट्स में इन अ ट्रू सेंस टू लेंड अ विगर एंड फ्रेशनेस टू हिज सोनेट्स. ही ऑफन इंश्योर ऑफ वेयर द स्ट्रेस और एक्सेंट शुड फॉल इन अ लाइन. अब वो क्या करता था, वो इंश्योर करता था स्ट्रेस और एक्सेंट कैसे फॉल होता है इन अ लाइन. ये मैं आपको बताऊंगी कि स्ट्रेस और एक्सेंट क्या होता है. ठीक है, ये मैं आपको फिर किसी दिन बताऊंगी. और दैट इज वेरी मतलब मजे की चीज होती है स्ट्रेस और एक्सेंट. ये मैं आपको बताऊंगी लाइक किसी दिन और हम रखेंगे और फिर मैं आपको एक्सेंट्स का बताऊंगी. ही ऑफन कैन नॉट सस्टेन एन आइडिया थ्रू द एंटायर डिजाइन ऑफ पोएम व्हिच इज क्रिटिकल इन द सोनेट. हिज स्पेलिंग्स आर इनकंसिस्टेंट व्हिच मेक्स द लाइन अनक्लियर. उसके स्पेलिंग्स जो थे वो इनकंसिस्टेंट थे जिसकी वजह से लाइन जो है अनक्लियर. द
कल हमने पोएम्स पढ़ी थी, कितने वर्ड्स थे उसकी एक लाइन में? हार्डली 4 to 5, मैक्सिमम 6, छोटी छोटी लाइंस थी। आज वाली जो पोएम है, इज इट पॉसिबल, देख ले, छोटी सी लाइन है, ठीक है। सो अनक्लियर थी उसकी लाइंस। मोस्ट ऑफन ही यूजेस पैट्रियार्चन एंड कन्वेंशंस, ट्रेडिशंस को कहते हैं, द लवर एज अ शिप टॉस्ड ऑन द सीज ऑफ लव। और वो क्या यूज करता था पैट्रियार्चन, सोनेट्स की कन्वेंशंस, कौन सी कन्वेंशंस थी? कि एक लवर है जो एक शिप की तरह टॉस करता है ऑन द सी ऑफ लव, द लवर अल्टरनेटली फ्रीजिंग एंड बर्निंग हॉट अमंग देम। His language and syntax are difficult, making his sonnet a bit tougher to crack. He generally translates from Italian models, which mean his themes or issues don't usually originate with him. He generally follows the rhyme scheme of A B B A C D C C D D C E double F E G G. ठीक है, ये total 14 lines हो गए। ये देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ठीक है। तो ये उसकी, ये उसने फॉलो की थी rhyme scheme. He often presents the two sides of love, physical and spiritual, ठीक है। उसने two sides of love show की थी, but no union between them. उसने फिजिकल और स्पिरिचुअल में कोई यूनियन नहीं शो किया, विच मेक्स हिज वर्क स्लाइटली डिफरेंट फ्रॉम द पैट्रियार्चन मोड। Burden and American critic observed that Wyatt sonnets are mostly translations, imitations, and adaptations of Petrarch, and lack any permanent value as a poem. He further says that sonnet after Petrarch became an intellectual exercise. A poet first selects a metaphor and then carries it to the last, or he further tries to think out the analogies for its embellishment. Wharton, on 18th century, and an 18th century critic, is also of the view that Wyatt tortured passions of love by intricate comparisons and unnatural allusions and uses common and fantastic thoughts. ठीक है, वो जो है क्या करता था, टॉर्चर, यानी कि टॉर्चर यहाँ पे टॉर्चर के मीनिंग में नहीं आएगा, यहाँ पे एक्साइट के मीनिंग में आएगा, ठीक है। टॉर्चर का मतलब तो टॉर्चर करना होता है, यहाँ पे एक्साइट्स के मीनिंग में आ रहा है कि वाइट एक्साइट करता है पैशंस ऑफ लव को बाय इंट्रिकेट कंपैरिजन, ठीक है, इंट्रिकेट कॉम्प्लिकेटेड कंपैरिजंस के साथ एंड अननेचुरल एल्यूजंस, और अननेचुरल एल्यूजंस के साथ एंड यूजेस कॉमन एंड फैंटास्टिक थॉट्स, और कॉमन और फैंटास्टिक थॉट्स जो है वो यूज करता है। However, whenever the critics may say White did write at least half a dozen sonnets that have merit. In these sonnets, the fire of love burns with a glow, and White imparts emotions and passions, fervor and enthusiasm. In these sonnets, we hear for the first time the fervent voice of the poet's heart. In sonnets, we have pehli dafa dekha the fervent voice of poet's heart. ठीक है, poet's heart. As in the use of form, he followed Petrarchan models, but in the treatment of theme, he rejects Petrarchan attitude towards his mistress and exerts his manliness. Here he revolts against the servility enjoyed by the lover on the code of chivalry. Rather, he tells his mistress bluntly that he would no longer fall into her snares. ठीक है, बाद में वो वैसे तो क्या कहते हैं, वो रिवोल्ट करता है अगेंस्ट द सर्वेलिटी एंजॉयड बाय द लवर ऑन द कोड ऑफ शिवेलरी, कि जो लवर्स जो हैं ऑन द शिवेलरी किसे कहते हैं, बहादुरी को, ठीक है। तो ये जो लवर्स जो हैं ऑन द कोड ऑफ शिवेलरी, जो सर्वेलिटी एंजॉय करते हैं, वो उसने उसके अगेंस्ट रिवोल्ट किया था। लेकिन फिर बाद में उसने अपनी मिस्ट्रेस को भी ये बता दिया क्लियरली ब्लंटली that he would no longer fall into her snares, ki ab mazid wo uske chikanje mein nahi phasega. He seems to be disillusioned, disappointed and dissatisfied with his beloved. Wo jo hai, kal humne yahi to padha tha, do din se yahi padhe ja rahe, ki wo jo hai bahut zyada disillusioned, disappointed aur dissatisfied tha apne beloved se. Uski sari poems mein yahi theme hai ki wo bechara disillusioned hai, disappointed hai aur dissatisfied hai. He says, it was no dream, for I lay broad awaking,
But all is turned now through my gentleness into a bitter fashion of forsaking. वो कहता है ये कोई ख्वाब नहीं था, for I live broad awaking. वो कहता मैं बहुत पहले से मैं अवेयर हो गया था, मैं अवेक था, but all is turned now. लेकिन अब सब कुछ बदल गया थ्रू माई जेंटलनेस इनटू अ बिटर फैशन ऑफ फॉर सेकंड. कि मेरी जेंटलनेस से एक जो कि मैं, वो कहता है कि मैं पहले तुम्हारे साथ जो इतना वक्त गुजार रहा था वो कोई ड्रीम नहीं था, बल्कि मुझे सब कुछ पता था और मैं बर्दाश्त कर रहा था. लेकिन वो कहता है अब मेरी बर्दाश्त तो खत्म हो गई है, लेकिन वो बर्दाश्त उसकी जेंटलनेस किसमें कन्वर्ट हो गई है, इनटू अ बिटर फैशन ऑफ फॉरसेकिंग. कि अब वो जो है बिटर फैशन ऑफ फॉरसेकिंग में उसकी जेंटलनेस कन्वर्ट हो गई है, यानी कि वक्त बदल गया है और उसने सबर करना सीख लिया है और उसने माफ करना सीख लिया. अनलाइक पेट्रियार्च ही सीम्स टू बी स्केप्टिक इन हिज अप्रोच. क्रिटिकल था, स्केप्टिक था, स्केप्टिक वैसे तो शक को कहते हैं. तो his approach is more realistic, bold and blunt. और उसकी जो अप्रोच थी वो ज्यादा realistic थी, bold थी और blunt थी. Sometimes he asks for reciprocated love and some other times he has ambivalent approach towards his beloved. He also uses personal and autobiographical note in his poetry. At times, he makes his picture complicated by means of paradoxes and by the use of irony. Or aksar jo hai, wo by means of paradoxes or use of irony. Paradoxes kise kehte hain? Opposite ko. Aap kehna baat kuch aur ho aur aapko kisi aur andaaz mein bayan kar rahe ho. Aur irony bhi isi ko kehte hain ki aap expect kuch aur kare aur ho kuch aur jaye. To conclude, it can be said that Wyatt is historically important as sonneteer in the history of English literature. He modified the form of sonnet, which later came to be known as Shakespearean sonnet. However, some of his sonnets deserve to be praised, though none of them can be considered as great. ठीक है, some of his sonnets deserve to be praised. कुछ उसकी sonnets थीं जो कि deserve करती थीं कि उनको praise किया जाए. दो नन ऑफ देम कैन बी कंसीडर्ड एट ग्रेट, लेकिन उनमें से कोई भी ऐसी नहीं थी जिसको हम ग्रेट कह सके. एंड में बेटा ये पॉइंट्स टू रिमेंबर हैं, ये देख लें. ही इंट्रोड्यूस सोनेट इन इंग्लिश लिटरेचर, नंबर टू पॉइंट है. सेकंड पॉइंट, अ सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन टू इंग्लिश पोइट्री. ही रिस्टोर्ड फ्लेक्सिबिलिटी इन इंग्लिश पोइट्री. हिज लैंग्वेज एंड सिंटैक्स आर डिफिकल्ट. His sonnets are mostly translations, imitations, and adaptations of Petrarch. उसकी जो sonnets हैं, वो mostly translations हैं, imitations हैं, और adaptations हैं of Petrarch. ठीक है, ये इसका आज का आपका topic. And